अस्सलाम वालेकुम। उर्वास किचन लाई आज आपके लिए आज खांसी का टोटका, खांसी कौन सी, खुश्क खांसी का टोटका आपके लिए लाई हूँ जो कि बहुत ही बेहतरीन है। अगर आप बहुत महंगी महंगी दवाइयाँ पीने के बाद थक गए फिर भी खांसी नहीं जा रही तो आप ये टोटका ज़रूर ट्राई करिएगा, आजमा कर देखिएगा। आपकी 3 दिन के अंदर ये खांसी ऐसे भागेगी जादू की तरह। आजकल हर छोटा बड़ा इस बीमारी में मुब्तला है कि खुश्क खांसी नहीं जा रही, खुश्क खांसी नहीं जा रही। अक्सर औक़ात रात जैसे हम सोने लगते हैं तब ये ज़्यादा स्टार्ट हो जाती है। तो उसके लिए ये टोटका लाई हूँ, ज़रूर इसको पूरी देखिएगा और फिर करके देखिएगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपकी खांसी सही हुई या नहीं। तो ये देखें, 1 चम्मच मैंने इसमें असली घी का ऐड किया है। असली घी इसमें जाएगा 1 चम्मच असली घी का और 5 चम्मच इसमें मैंने चीनी के ऐड किए हैं। तो इसको हमने बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको हमने पकाना है। अगर आपने बहुत ज़्यादा आंच अभी कर दी तो यह चीनी जल सकती है आपकी। इसके अंदर पानी वगैरह कुछ भी मैंने मिक्स नहीं किया। इसमें देखेगा इस स्टेप पर यहाँ पर थोड़ी सी गुठलियाँ नुमा बनेंगी, लेकिन आपने बिल्कुल घबराना नहीं है। उसको आपने चम्मच हिलाते रहना है। ऐसे ही आप चम्मच हिलाते रहेंगे तो ये कैरामिल फॉर्म में चली जाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा चैनल को। आपके लिए बहुत अच्छी लेकर आती रहूँगी रेसिपी। और इसको लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर करना नहीं भूलिएगा। बहुत सी ये बीमारी फैली हुई है खुश्क खांसी की, बहुत से लोग इससे फ़ायदा उठाएं इस टोटके से, तो आपने इसको शेयर ज़रूर करना है। ये देखें, यहाँ पर इसको मैं हिला रही हूँ, ये ज़रा मेल्ट होना स्टार्ट हो चुकी है। ये देखें, यहाँ पे ये कैरामिल फॉर्म में अब इसको हमने करना है। आंच आपने यहाँ पर कम रखनी है इसकी। अक्सर तो ऐसे कि रात को हम जैसे सोने लगते हैं तो हमारी खांसी बहुत ज़्यादा शुरू हो जाती है। ये है खुश्क खांसी के लिए। इसको लेने का तरीका ये कि आपने दिन में 3 मरतबा लेना है, एक सुबह दोपहर शाम। लेकिन जो लेने के बाद आपने इसके ऊपर से पानी नहीं पीना। आधा घंटा तकरीबन आपने पानी नहीं पीना इसके ऊपर से। रात को सोते हुए तो लाजमी लेकर इसको सोएं। ये देखें, कैरामिल फॉर्म में ये जाने लग गई। अब इसको इतना ज़्यादा आप वो नहीं करिएगा डार्क, क्योंकि फिर बच्चे खाते नहीं हैं। बच्चों के अगर बनानी हो तो इसको अगर कड़वी हो जाएगी, अगर ज़्यादा आप इसको डार्क करेंगे तो बनने के बाद ये बिल्कुल टॉफ़ी की तरह हो जाएगी कि बच्चों को आप ये भी कह सकते हैं कि ये लो टॉफ़ी ले लो, तो वो आराम से खुशी खुशी से खाएंगे। इसका बहुत मज़े का टेस्ट होता है। ये देखें, यहाँ पर इसको मैंने अब कटोरी में निकाल दिया। कटोरी में निकालने के बाद इसको आप 10 मिनट छोड़ दीजिएगा, ये बिल्कुल ठंडी हो जाए। ये जैसे बनेगी फ़ौरन से आपने इसको कटोरी में निकाल देना है, वरना ये इसी बर्तन के अंदर ये जम जाएगी। इस कदर ये बेहतरीन टोटका है ना कि आप करेंगे तो आप दुआएं देंगे। दुआओं में ज़रूर मुझे याद रखिएगा। ये देखें, यहाँ पर ये अब हमारी ठंडी होगी। ठंडी होने के बाद ये बिल्कुल ही कड़क होगी। इसको मैंने ऐसे ही ज़मीन पर ऐसे ज़ोर ज़ोर से मारा और ये देखें कितनी ज़बरदस्त इसके पीस हो गए। तो ये बिल्कुल आसान है, बहुत आसानी से ये टोटका जो है वो हम कर सकते हैं घर में। खुश्क खांसी आपकी जादू की तरह भागेगी। चलते हैं फिर, अल्लाह हाफिज़।